أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين صدق اللہ العظیم. ترجمہ: اور جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب فرشتوں نے سجدہ کیا, اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافر ہو گیا. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے اس آیہ مبارکہ کے پہلے اس ٹکڑے کو دیکھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا آدم کو سجدہ کرو. تو حضرت آدم کو فرشتوں کے سجدہ کرنے کی آخر کیا وجہ تھی؟ جب حضرت آدم علیہ السلام کی فرشتوں پر فضیلت علمی ظاہر ہو گئی, جیسا میں نے آپ سے پچھلی آیت کی تفسیر میں ذکر کیا, تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے حضرت آدم کی فضیلت علمی کا اعتراف کرانے کے لیے انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا. ایک اور آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا جسم بناتے ہی فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تھا, جیسا کہ سورۃ الحجر میں آتا ہے کہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, سو جب میں اس کو پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی پسندیدہ روح پھونک دوں تو فَقْعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو تم اس کے لیے سجدہ کرتے ہوئے گر جانا. اس آیت کے اعتبار سے فرشتوں کا امتحان ہے اور حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت کا اظہار اور فرشتوں کی اطاعت گزاری کا بیان ہے. بہرحال یہ جو لفظ سجدہ ہے اس کا لغوی اور شرعی معنی بھی دیکھ لیتے ہیں. علامہ مجد الدین فیروز آبادی نے لکھا ہے کہ سجدے کا معنی ہے سر نیچے کیا اور جھک گیا, قاموس کی جلد ایک صفحہ 579. علامہ راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ سجدے کا لغوی معنی ہے تزلزل کے ساتھ جھکنا, یعنی کبر کو ختم کر کے جھکنا. سجدے کو اللہ کی عبادت سے تعبیر کرتے ہیں. سجدے کی پھر دو قسمیں ہیں, ایک سجدہ اختیاری ہے اور دوسرا سجدہ تسخیر ہے. سجدہ اختیاری جو ہے وہ باعث ثواب ہے, جیسے قرآن مجید میں سورۃ النجم میں آتا ہے کہ سو اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو. اور سجدہ تسخیر جو ہے وہ انسان, حیوان, نباتات سب ادا کرتے ہیں. المفردات صفحہ نمبر 223. اسی طرح سورۃ الرعد میں آتا ہے اور جو آسمانوں اور زمین میں ہیں سب خوشی یا مجبوری سے اللہ ہی کو سجدہ کر رہے ہیں. تو سجدے کے شرعی معنی کے متعلق علامہ بیضاوی لکھتے ہیں انوار التنزیل میں کہ عبادت کے قصد سے پیشانی کو زمین پر رکھنا سجدہ ہے. تو پیشانی کو زمین پر رکھنا ہاتھوں کو اور گھٹنوں یا پیروں میں سے کسی ایک کے زمین پر رکھنے پر موقوف ہے, اس لیے سجدے کا رکن پیشانی, ہاتھوں اور گھٹنوں اور پیروں میں سے کسی ایک کو زمین پر رکھنا ہے. اور سنت کے مطابق سجدہ سات اعضاء پر ہوتا ہے, جس میں چہرہ بھی شامل ہے, دونوں گھٹنے بھی شامل ہیں, دونوں ہاتھ بھی شامل ہیں اور دونوں پیر. بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ پیروں کی انگلیاں اٹھ جائیں یا مڑ جائیں تو سجدہ نہیں ہوتا, یہ صحیح نہیں ہے. اس کی پوری تفصیل و تحقیق جو ہے پھر جو ہے وہ شروحات احادیث میں موجود ہے, ابھی ہم اس میں نہیں جاتے. اس آیت تک محدود رہتے ہیں کہ فرشتوں کو جس سجدے کا حکم دیا گیا تھا اس سے یا تو شرعی سجدہ مراد ہے, صورت میں سجدہ اللہ تعالیٰ کو تھا, اور حضرت آدم علیہ السلام کو ان کی عزت افزائی کے لیے قبلہ بنایا گیا تھا, اور یا یہ کہ یہ لغوی سجدہ تھا, یعنی سجدہ تعظیم تھا, اور فرشتوں کو حضرت آدم کی تعظیم اور تحیت کے لیے تواضعاً جھک جانے کا حکم دیا گیا تھا, جیسا حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو تواضعاً سجدہ کر کے ان کی تعظیم کی تھی. بہرحال اسی آیہ مبارکہ کے دوسرے ٹکڑے میں آتا ہے
तो इब्लीस के सिवा सब फरिश्तों ने सजदा किया, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफिर हो गया। तो अब तकब्बुर का माना और इब्लीस के तकब्बुर को देख लेते हैं। लेकिन तकब्बुर का माना क्या होता है कि कोई शख्स अपने आप को दूसरों से ज़्यादा बड़ा ख्याल किए करे, और इस्तिकबार का माना अपने लिए बड़ाई तलब करना है। तो ये दोनों दो अलग अलग चीज़ें हैं, इसलिए आपके सामने ये दोनों अल्फाज रख रहा हूँ। कुरान करीम की इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया जो लफ्ज़ वो था अबा वस्तकबरा, उसने इनकार भी किया और तकब्बुर भी किया। लेकिन लफ्ज़ किब्र या तकब्बुर इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि इस आयत मुबारका में इस्तिकबार का लफ्ज़ है, यानी कि बड़ाई का तालिब। एक है ना दूसरों को अपने से बड़ा, दूसरों से अपने आप को बड़ा ख्याल करना, वो तकब्बुर है। और एक है कि तकब्बुर को तलब करना, ये इस्तिकबार होता है। इमाम मुस्लिम अपनी सनद के साथ हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद से रिवायत करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के दिल में राई के दाने बराबर भी तकब्बुर हो, वो जन्नत में नहीं जाएगा। एक शख्स ने कहा कि एक आदमी ये पसंद करता है कि इसका लिबास अच्छा हो, इसके जूते अच्छे हों। तो आपने इसके जवाब में फरमाया, अल्लाह ताला जमील है और जमाल से मोहब्बत करता है। इन्नल्लाह जमीलुन, तो अल्लाह जमील है, युहिब्बुल जमाल, जमाल से मोहब्बत करता है, हुस्न से, खूबसूरती से, यानी अपने आप को अच्छा प्रेजेंटेबल बना के रखना। तकब्बुर का माना है हक़ का इनकार करना और लोगों को हकीर जानना। तो हुज़ूर ने वजाहत कर दी, हक़ का इनकार और लोगों को हकीर जानना। तो कोई अगर अपनी इस्तेआत के लिहाज से अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छा लाइफ स्टाइल मेनटेन करता है, अच्छी गाड़ी चलाता है, और वो इसलिए कर रहा है क्योंकि अल्लाह ताला ने उसको नेमत दी है, तो दैट्स परफेक्टली फाइन, क्योंकि वो अपने आप को बना रहा है, संवार रहा है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरह मुबारका से भी हमें इसी की तालीम मिलती है कि इंसान को अपने आप को प्रेजेंटेबल बनाकर पेश करना चाहिए। हमारे यहाँ बड़ा अजीब सा कॉन्सेप्ट है, लोग समझते हैं कि अगर मैं नॉन प्रेजेंटेबल होंगे तो लोग समझेंगे कि मैं बड़ा पहुँच गया हूँ। एक होता है बज्जूब, उसको तो छोड़ दें, वो तो जज्ब हो गया, जज्ब व मस्ती में जज्ब हो गया, उसको तो बात ही नहीं कर रहे, एक आम इंसान की बात कर रहे हैं। अगर परागंदा हाल है, परेशान हाल है, तो आप पहुँचे हुए नहीं हैं, आप सुन्नत के ख़िलाफ़ अमल कर रहे हैं, इस्लाम की तालीमात के ख़िलाफ़ अमल कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने, अच्छा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला नवाजता है और फिर वो अपने ऊपर भी खर्च नहीं करते, जमा करके रखते हैं, अजीब लोग होते हैं। तो बहरहाल अगर अल्लाह ताला ने इनाम दिया है, नियामतें दी हैं, तो उसको अपने ऊपर खर्च करना, फजूल खर्ची से बचना और अपने आप को मियाना रखते हुए इस्तेमाल करना बिल्कुल जायज़ है। एक आदमी अब महीने का 50 करोड़ कमा रहा है, ठीक है, और उसका लाइफस्टाइल महीने के 1 लाख कमाने वाले जैसा तो नहीं होगा ना। अनटिल एंड अनलेस वो कोई, ऐसे भी लोग होते हैं कि 50 करोड़ कमाए तो 49 करोड़ खैरात कर दिए, अल्लाह की राह में दे दिए, वो कलील उम्मिन इबादिल्लाह, थोड़े से ऐसे लोग होते हैं, फिर वो 1 करोड़ वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हालांकि 50 करोड़ वाले लोग हैं। ऐसे भी होते हैं लेकिन कम होते हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अगर कोई इंसान अपने स्टेटस के साथ एक ज़िंदगी गुजार रहा है, अल्लाह ने उसको दिया है, लेकिन वो गुरूर तकब्बुर नहीं कर रहा, अल्लाह ने उसको जो दिया है वो इस्तेमाल कर रहा है, तो ये गलत है ना कि एक आदमी को अल्लाह ने 50 करोड़ दिए हैं लेकिन वो 1 लाख में गुजारा करके बाकी जो है वो सारे के सारे रुपये जो है वो बैंक में जमा किए जा रहा है, तो ये इससे भी मना किया गया है। अच्छा इबली, ये सही मुस्लिम की रिवायत जो थी वो तो मैंने आपसे बयान कर दी कि लोगों को हकीर जानना और हक का इनकार करना ये तकब्बुर है, और फिर अच्छे चीज़ रखना, अच्छे रहना, प्रेजेंटेबल रहना, ये इस्लाम ने इसकी इजाज़त दी। अच्छा इबलीस का तकब्बुर क्या था, वो ये था कि देखें उसने अल्लाह के हुक्म का इनकार किया और हज़रत आदम को हकीर जाना, तो ये दोनों माने तकब्बुर में आ गए, हक का इनकार किया, अल्लाह के हुक्म का इनकार किया और आदम अलैहिस्सलाम को हकीर जाना और उनको सजदा करने से इनकार कर दिया जो अल्लाह का हुक्म था। इबलीस ने अल्लाह ताला के इस हुक्म को बुरा जाना, ये उसका कुफ्र था, क्योंकि उसके ख्याल में वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अफजल था, ये उसका किब्र था, और अफजल को मफजूल की तज़ीम का हुक्म देना बुरा है और अल्लाह के हुक्म को बुरा जानना कुफ्र है। तो बहरहाल अगर आप सूरह साद की एक आया मुबारक है वो आपके सामने रखता हूँ, बल्कि दो आया मुबारक 74-75, उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. اللہ نے فرمایا کہ ابلیس تجھے اس کو سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا، کیا چیز تیرے مانع ہوئی جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا؟ آیا تو نے اب تکبر کیا ہے یا تو پہلے سے ہی متکبرین میں سے تھا؟ اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے پیدا کیا. تو اس کا تکبر اس نے اس کا اظہار بھی کر دیا. اچھا اب آتے ہیں کہ بھئی ابلیس کا معنی اور اس کے فرشتے یا جن ہونے کے اوپر. اس پر میں بڑی تفصیل سے پہلے بھی بات کر چکا ہوں، ایک دفعہ تو پھر اختصاراً بات کر لیتے ہیں جب بات سے بات نکلی ہے تو، تاکہ آپ میں سے وہ لوگ جنہوں نے وہ دروس نہ سنے ہوں تو پھر یہاں پر آپ کو ایک مختصراً بات ہو جائے اور جو سن چکے ان کا بھی ریویو ہو جائے. سٹارٹ کرتے ہیں محی الدین درویش سے. وہ عراب القرآن و بیانی ہی کی جلد ایک صفحہ 84 پر لکھتے ہیں کہ دیکھیں لفظ ابلیس میں اختلاف ہے کہ آیا یہ مادہ اشتقاق ہے یا نہیں، یعنی is it a root word or not. ہر ورڈ کا ایک روٹ ورڈ ہوتا ہے جس سے وہ ورڈ نکلتا ہے، تو کیا یہ ایسا ورڈ ہے جو خود ایک روٹ ورڈ ہے یا یہ کسی ورڈ سے نکلا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ صحیح قول یہ ہے کہ یہ عجمی ہے اور اس وجہ سے یہی یعنی علمیت اور عجمیت کی وجہ سے غیر منصرف ہے، اور اگر یہ ابلاس بمانی مایوس ہونے سے مشتق ہوتا تو منصرف ہوتا. تو یہ ان کی تحقیق ہے، تو غیر منصرف کہتے ہیں اور اگر منصرف ہے تو ابلاس یعنی مایوس ہونے سے. محمد صافی اعراب القرآن و صرف و بیان ہی میں بھی انہوں نے اسی طرح کی بات لکھی ہے، محمد صافی نے جلد ایک صفحہ 103 پر. اور جریج نے کہا ہے کہ یہ اس کو علامہ قرطبی نے بھی اس کو مشتق لکھا ہے کہ یہ خود مادہ اشتقاق ہے، اور جریج نے بھی اسی معنوں میں اس کو. بہرحال علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ جمہور کے قول کے مطابق ابلیس فرشتوں میں سے تھا، وہ ان کا قول ہے. لیکن اس پر میں آپ کو بڑی تفصیل سے پہلے بات کر چکا ہوں، لیکن اقوال جمع کر رہا ہوں ایک دفعہ پھر. حضرت ابن عباس، ابن مسعود، ابن جریج، ابن المسیب اور قتادہ وغیرہم کا یہی مختار ہے. امام ابو الحسن اشعری کا بھی یہی نظریہ، امام ابن جریر طبری نے بھی اسی کو ترجیح دی ہے. حضرت ابن عباس نے کہا کہ ابلیس کا نام دراصل عزازیل تھا اور یہ معزز فرشتوں میں تھا اور چار پروں والا تھا، اور اس کے بعد یہ اللہ کی رحمت سے مایوس کر دیا گیا. قتادہ سے روایت ہے کہ فرشتوں کی عمدہ قسم میں شامل ہوتا تھا. سعید ابن جبیر نے کہا کہ کچھ ملائکہ آگ سے پیدا کیے گئے تھے اور ابلیس بھی انہی میں سے تھا، اور باقی ملائکہ کو نور سے پیدا کیا گیا تھا. ابن زید، حسن بصری اور قتادہ نے کہا کہ ابلیس ابو الجن ہے، یعنی کہ حضرت آدم چونکہ جیسے ابو البشر ہے اور وہ فرشتہ نہیں ہے. حضرت حسن بصری تو کہتے ہیں کہ ایک پلک جھپکنے برابر وقت کے لیے بھی وہ فرشتہ نہیں ہے، اور اس کا نام وہ حارس بتاتے ہیں. ابن زید بھی، امام حضرت حسن بصری بھی اور قتادہ بھی کیا بتاتے ہیں؟ اس کا نام حارس بتاتے ہیں. حضرت ابن عباس سے بھی ایک روایت اسی طرح ہے، منقول ہے. اچھا، شہر ابن حوشب اور بعض اور اصولین کے علماء جو ہیں وہ انہوں نے کہا ہے کہ ابلیس ان جنوں میں سے تھا جو زمین پر رہتے تھے، فرشتوں نے ان سے قتال کیا اور کم عمری میں اس کو قید کر لیا، اس نے فرشتوں کے ساتھ عبادت کی، اس وجہ سے اس کو فرشتوں کے ساتھ مخاطب کیا گیا. اس قول کو امام ابن جریر نے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے نقل کیا ہے، اور اس بنا پر یہ استثناء منقطع ہو گیا ہے. جن صحابہ اور آئمہ کی یہ نظریہ ہے کہ ابلیس فرشتہ نہیں جن تھا، ان کی دلیل یہ ہے کہ ابلیس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تھی، اور فرشتے تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، کیونکہ قرآن خود کہتا ہے کہ لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے. اور اس آیت میں صاف یہ ہمیں ملتی ہے تصریح سورہ کہف میں، اگر آپ میں پڑھی ہو، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فسجدوا، سب نے سجدہ کیا، سب فرشتوں نے، الا ابلیس، لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ کان من الجن ففسق عن امر ربه، کیونکہ وہ جنوں میں سے تھا، وہ تو فرشتوں میں سے تھا ہی نہیں، سو اس نے اپنے رب کی نافرمانی کی. تو ثعلبی نے حضرت ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ ابلیس فرشتوں کے اس قبیلے میں سے تھا جن کو جن کہا جاتا ہے، ان کو دھوئے والی آگ سے پیدا کیا گیا اور فرشتوں کو نور سے،
और इसका नाम सुरियानी जबान में अजाजील और अरबी में हारिस है। तो ये एक तदबीक उलमा ने बाज ने यूँ बयान की कि चूंकि जिसका जैसा ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम का उनकी अपनी जबान में ईसा नाम थोड़ी था, यसुआ था, अरबी में ईसा है, स्पेनिश में हेसूस है, लैटिन में जीसस है, वही नाम है, मुख्तलिफ प्रोनाउंसिएशन है। तो अजाजील है सुरियानी में और अरबी में हारिस। ये जन्नत के खाजिनों में से था। इस पर बड़ी तफसील से मैंने आपसे बात की कि जन्नत का खाजिन कैसे बना, उस पर बड़ी तफसील से तारीख़ इबलीस मैंने आपको एक सीरीज दी है, उसमें यह अक्वाल जमा कर रहा हूँ। और इस आसमान दुनिया के फरिश्तों का सरदार था और आसमान और ज़मीन पर इसकी सल्तनत थी। इल्म और इबादत में इसकी कोशिश सब फरिश्तों से ज़्यादा थी। आसमान से ज़मीन तक मामलात का यह मुहाफिज और मुंतज़िम था। इन उमूर की वजह से अपना शर्फ और मरतबा सबसे ज़्यादा समझता था। इज़्ज़ाम से ने इसको कुफ्र पर बरंगेख्ता किया, सो इसने अल्लाह की नाफरमानी की। इसके नतीजे में अल्लाह ताला ने इसको शैतानुर रजीम और रानदाए दरगाह कर दिया। ये तफसीलात अलजामिया लिल अहकाम अलकुरान के जिल्द एक सफ़ा 294-295 पर मिलती हैं। थोड़ी सी और बात कर लेते हैं। जमहूर मुफस्सरीन ये कहते हैं कि इबलीस मलाइका में से था। इनकी दलील सूरह बकरा की आयत है, और जब हमने फरिश्तों से फरमाया कि आदम को सजदा करो तो इबलीस के सिवा सब ने सजदा किया। इबलीस को सजदा का हुक्म इसी वक्त हुआ गया था जब वो फरिश्ता हो, क्योंकि इस आयत में सजदे का हुक्म फरिश्तों को दिया गया है, क्योंकि इसमें सिर्फ फरिश्ते ही मुखातिब हैं, क्योंकि अल्लाह ने लफ्ज़ मलाइका इस्तेमाल किया। और जो उलमा ये कहते हैं कि इबलीस फरिश्ता नहीं था, वो ये कह सकते हैं कि इबलीस जिन था, लेकिन वो फरिश्तों के दरमियान छुपा रहता था, इसलिए बतौर तगलीब वो भी फरिश्तों में दाखिल था। इसका एक जवाब यह है कि जिनों को भी सजदा करने का हुक्म था, लेकिन फरिश्तों के जिक्र के बाद उनके जिक्र की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जब अकाबिर को किसी की तज़ीम करने का हुक्म दिया जाए, जैसे बड़ों को किसी बात की तज़ीम का हुक्म दिया जाए, तो छोटे भी उसमें दाखिल हो जाते। मिसाल के तौर पर एक मुल्क का प्रेजिडेंट एक एग्रीमेंट साइन करता है तो उस एग्रीमेंट के पाबंद उस मुल्क के तमाम शहरी हो जाते हैं, तो असागिर भी तज़ीम में शामिल हो जाते हैं बतरीक़े उला। इमाम इब्ने जरीर तबरी, अल्लामा कुर्तुबी, इमाम राजी, काजी बैदावी, इसी तरह अल्लामा अबुल हयान अंदलुसी, अल्लामा आलूसी, बहुत सारे मुहक्किकीन ने ये लिखा है कि इबलीस मलाइका में से था। उनकी राय है, इसके बरखिलाफ अगर आप आ जाएँ तो अल्लामा सुयूती, अल्लामा नसफ़ी, अल्लामा ज़मख़शरी और बाज़ दीगर मुफस्सरीन ने और मुतकल्लिमीन ने यह तहकीक़ की है कि इबलीस जिन था, और कुरान की ज़ाहिर आयात भी इसी के मुआफ़िक हैं। तो अल्लामा तुफ्ताज़ानी शरह अकायद के सफ़ा 99 पर लिखते हैं कि इबलीस जिन था, उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की, लेकिन चूंकि वो फरिश्तों की तरह इबादत गुजार था और इनमें छुपा रहता था, इसलिए इसको भी तकरीबन फरिश्तों में शामिल किया गया सजदे के हुक्म की, तो इस पर भी दाखिल हो गया। तो इबलीस के जिन होने पर जो दलाइल हमारे सामने आते हैं, उनमें से एक तो ये है कि अल्लाह ताला का सूरह कहफ़ में बड़ा वाज़ेह इरशाद है कि कान मिनल जिन्नी। इस आयत में इबलीस के जिन होने की बड़ी वजाहत मौजूद है। फिर फरिश्तों की नस्ल नहीं चलती और इबलीस की नस्ल चलती है। आप कहेंगे वो कैसे? कुरान में मौजूद है, अल्लाह ताला सूरह काफ़ी में फरमाता है क्या तुम शैतान और उसकी औलाद को दोस्त बनाते हो, तो ज़ुर्रियत भी हो गई इसकी, तो इस तरह भी ये फरिश्तों में से खारिज हो गया। हज़रत इब्ने अब्बास की तरफ जो ये मंसूब है कि फरिश्तों की एक नौ में तवालद होता है, उसमें वलदियत होती है, तो इस कौल का कोई सबूत नहीं मिला। नबरास वगैरह में यही आता है कि इस कौल की असल कोई नहीं, उनकी तरफ मंसूब है ये कौल बस। अच्छा, फिर सूरह तहरीम में जब वजाहत आ गई, अल्लाह ताला का इरशाद पाक आ गया कि मलाइका का तो मामला ये है कि ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम, फरिश्ते तो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते और इबलीस ने तो खुली नाफरमानी कर दी। अच्छा, इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से एक रिवायत, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक कि फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया है, और कुरान मजीद में तसरीह है कि शैतान को तो नार से, आग से पैदा किया गया है। तो जो उलमा इबलीस को फरिश्ता करार देते हैं, वो इन तीन आयात और इस हदीस में फिर तावील करते हैं, उनकी तावील है, वो उसको कहते हैं ना आप अंडरस्टैंडिंग पैदा करते हैं कि भाई नहीं, इसका माना ये होगा। और जो इबलीस को जिन करार देते हैं, वो कहते हैं भाई बात तो वाज़ है,
भाई अल्लाह ताला ने कहा ना कि फसजदू इल्ला इबलीस, वो तावील करते हैं कि ये इस्तिस्ना को मुनक़ता करार देते हैं और ज़्यादा आयतों में तावील करने की बनिस्बत एक आयत में तावील करना ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, एक और सवाल यह है कि इमाम तबरानी ने मौजमुल औसत में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक बड़ी तवील हदीस रिवायत की है, उसमें आता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रो रहे थे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या जिब्राईल, अल्लाह ने आपको इतना बड़ा मुकाम दिया है और फिर भी आप रो रहे हैं। हज़रत जिब्राईल ने कहा, मैं क्यों ना रोऊं, मैं रोने का ज़्यादा हकदार हूँ, हो सकता है अल्लाह के इल्म में मेरा ये मुकाम ना हो जिस पर मैं फ़ायज़ हूँ, और हो सकता है कि मुझे इस तरह आजमाइश में डाला गया हो जिस तरह इबलीस को आजमाइश में डाला गया था, बेशक वो भी फरिश्तों में से था। तो जामिया अल अहदास अहदीस अल कबीर की जल्द नंबर 12 सफ़ा 26 पर यह रिवायत यूँ भी आती है। अब इस हदीस में यह तस्री है कि इबलीस फरिश्तों में से था, उसका जवाब यह है कि इस हदीस का एक रावी तो मतरूक है, जैसा कि इस हदीस के आखिर में भी लिखा गया है। बहरहाल खुलासा क्या है इस सारी गुफ्तगू का, मैंने सारे उलमा के अक्वाल जो आपके सामने रख दिए, क्योंकि आप मुख्तलिफ अक्वाल मुख्तलिफ किताबों में पढ़ के कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, भाई इसने ये कहा, उसने वो कहा, उसने वो कहा, भाई फिर क्या हुआ। तो खुलासा क्या है कि इबलीस के जिन या फरिश्ते होने में इख्तिलाफ़ है, लेकिन इसके जिन होने पर ज़्यादा दलाइल कायम है कुरान से भी और हदीस से भी, और तावील की ज़रूरत ही नहीं है। और फरिश्ता होने पर सिर्फ इस आयत में इस्तिस्ना मुत्तसिल है, इस इस्तिदलाल किया गया, और इस इस्तिस्ना में या तावील की जाएगी या इस इस्तिस्ना को मुनक़ता पर महमूल किया जाएगा। तो खुलासा एक कलाम क्या हुआ, पूरी बात मैं आपको क्रोनोलॉजिकल सेट करके दे देता हूँ जो समझ में भी आती है और कुरान और हदीस के मुताबिक भी है कि काना मिनल जिन, वो जिनों में से था, जिनों को जिन इसलिए कहते हैं वो छुपे हुए होते हैं, वो ज़मीन में जिन्नात के साथ रहता था, उसके भी माँ बाप थे, जैसा कि मैंने आपको तारीख इबलीस में बताया। उसे अबुल जिन फिर क्यों कहते हैं, जिनों का बाप, क्योंकि फिर आगे जो जिनों के मामलात थे वो उसी से चले, कि वो उसी की सरपरस्ती में जिन्होंने आगे अपना तमाम काम किए। फिर उन जिनों में से बाज़ नेक हो गए और बाज़ बदी पर कायम रहे। तो ये बच्चा था, ये कैद हुआ, आसमानों में गया, अल्लाह की इसने इबादत की, तरक्की पाया, मलाइका में बड़ी इसकी शान हो गई, क्योंकि इंटेलिजेंस होती है ना, और नफ्स है इनके साथ लगा हुआ। उस ज़माने में तख्लीक़ बशर तो थी नहीं, तो यही बींग्स थे। तो बहरहाल तरक्की करते करते खाजिन हो गया जन्नत का, और अल्लाह ताला ने इसको फिर ज़मीन के भी ख़जाने अता किए, नियाबत व खिलाफत तक के मुकाम तक पहुंचने वाला था, लेकिन आबिद था, जाहिद था, आलिम था, पर क्या कमी रह गई थी कि आशिक नहीं था। तीन ऐन जमा थे, चौथा ऐन इसमें मौजूद नहीं था। आबिद भी था और इसका आरिफ भी था, मारिफत भी थी इसको, और आलिम भी था, लेकिन आशिक नहीं था। तो वहां पे ठोकर लग गई, इसलिए जब हुक्म हुआ तो इश्क था नहीं, तो गलबा किस चीज का हो गया, गलबा हो गया नफ्स का, और उसके अंदर किब्र का अंसर आ चुका था कि वो अपने आप को कुछ समझने लग गया था, लेकिन अभी तक इजहार नहीं किया था। अब इजहार भी कर बैठा, तो अल्लाह ताला ने उसे एक दफा टोका कि तूने ऐसा क्यों किया, कि भाई पलटा, अब भी वक्त है तेरे पास, तो ये मौका दिया जा रहा है। तो अब खुल के इजहार किया कि मैं इससे बेहतर हूँ, इसको सजदा नहीं करूँगा। अल्लाह ताला ने उस आयत मुबारका में ये बात उसके सामने बड़ी खोल के रखी कि तूने सजदा ना किया, हालांकि हुक्म मेरा था, हुक्म मेरा था और तूने सजदा ना किया, और उसके लिए हुक्म था जिसको मैंने बनाया, तू मेरी तख्लीक में मेरे हुक्म पर अकड़ता है, मेरे हुक्म के खिलाफ अकड़ता है, मेरी तखलीक में तू बुराई निकालता है, होता कौन है तू। लेकिन गुरूर व तकबर की वजह से फिर रांदा दरगाह हुआ, निकाल दिया गया। तो जब निकल गया वहां से, तो उसके बाद आपको पता है उसने बड़े वादे किए कि मैं इनको गुमराह करूंगा, जहन्नुम में अपने साथ लेके जाऊंगा, लेकिन फिर ये जमीन पर उतर आया। उस पर बड़ी तफसील से मैंने आपको बात की है कि वो फिर जन्नत में कैसे गया और कैसे आदम अलैहिस्सलाम को उसने फिर बहकाने की कोशिश की,
तो वो तमाम तफसीलात मैं आपसे पहले ज़िक्र कर चुका हूँ, आप उन दुरूस को सुन सकते हैं। तो इसके अंदर फिर कंसेंसस यही है कि ज़मीन से वहाँ गया, तरक्की करते हुए एक मुकाम हासिल किया और किब्र की वजह से फिर गिरतों से गिरता हो गया। तो जो अब उसकी राह पे चलेंगे वो गिरतों से गिरते होते चले जाएंगे। इसलिए अल्लाह ने कहा कि इन्नल इंसान लफ़ी खुसर, और कहीं कहा हमने तो बेहतरीन बनाया था, अहसना तकवीम बनाया था, लेकिन ये अपनी करतूतों से थुम्मा रदद ना हुआ असफला साफिली, गिरतों से गिरता हो गया। लेकिन बचे कौन? वो जो ईमान लाए, जिन्होंने अमल सालेह किए और अपने रब को मनाने में लगे रहे, सब्र के साथ हक पे डटे रहे, वो कामयाब हो गए। तो बहरहाल इस आया मुबारका में बहुत सारे नुकात हैं, हर हर नुक्ते पे तो मैंने बात नहीं की, बहुत सारे नुकात पर तफसील से पहले कलाम कर चुका हूँ तो इख्तिसार किया, बहुत सारे नुकात पे बात नहीं की थी तो वहाँ तवालत दे दी। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, इंशाअल्लाह ताला जवाब देने की कोशिश करूँगा। अगेन मेरी एक तालिबे इल्माना कोशिश है आपके सामने अपने इस चीज़ को मैं इसीलिए रखता हूँ क्योंकि आपको ये बात पता हो कि एक तालिबे इल्म आदमी हूँ, छोटा आदमी हूँ, कुछ जो मुझ तक आता है वो आपसे शेयर कर लेता हूँ। अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमारी इस्लाह फरमाए और क़ुरान करीम को समझने की हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।